जैसा कि मैंने कहा था, मिंत्रा की तरफ से और टी शर्ट्स आने वाले थे ब्रांडेड, जिसकी मैं आपको अनबॉक्सिंग और रिव्यू करके दिखाऊंगा और पहन के भी दिखाऊंगा कि कैसे लगते हैं ये। तो चलिए गाइस, क्या इनमें से कौन से टी शर्ट्स हैं वो देख लेते हैं। तो बाकी के तीनों टी शर्ट्स जो कि मैंने मिंत्रा की तरफ से ऑर्डर किए थे वो तीनों के तीनों एक साथ आ गए हैं। मुझे लगा अलग अलग पैकिंग में आएंगे, पर ये एक साथ ही आए हैं। तो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये 1, 2 एंड 3। तो अब मैं इसकी ब्रांड दिखा देता हूँ कौन कौन सी है इसमें से। देख सकते हैं आप, ये रोंग का है जो कि विराट कोहली की ब्रांड है, जिसका हम पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, रिव्यू कर लेते हैं, बाद में ये दो देखेंगे। तो लेट्स गो गाइस। हाँ जी, तो ये अब हो गया है ओपन, और मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ कि हाउ इज लुकिंग। तो ये इसके अंदर से निकला है चिकन, और ये पूरा टी शर्ट। तो ये दिखने में तो सिंपल लग रहा है, पर देखते हैं हम क्लोथिंग पहनने के बाद कैसी लगती है। कापड़ इसका, क्लॉथ काफ़ी अच्छा स्मूथ मटेरियल है, स्ट्रेचेबल भी है, स्ट्रेचेबल भी बहुत है। तो क्लॉथ वाइज नाइस, बट देखते हैं अब लुक में कैसा लगता है। तो गाइस, ये आप देख सकते हैं, वैसे साइज़ एकदम परफेक्ट है। साइज़ में मेरे को एम लगती है, और ये सही है, ये बैठी है एकदम, इसमें कोई वो नहीं है। तो आप ये पूरा देख सकते हैं। सो गाइस, ये है एक रोंग का। ये अब बाकी के दो रिव्यूज़ में और दूसरे वीडियो में करूँगा। तो अगर आपको वो दो कौन सी ब्रांड है और कैसे क्लोथिंग है उसको देखना है, तो आप मेरा नेक्स्ट वीडियो देख सकते हैं। थैंक यू गाइस, थैंक यू फर्स्ट। जैसे कि गाइस, हमने पहले वीडियो में देखा है कि हमने 3 जो आए थे मिंत्रा की तरफ से टी शर्ट, उसमें से रॉन्ग कंपनी का टी शर्ट जो ये रहा, उसको हमने अनबॉक्स और रिव्यू कर दिया है। और एक्चुअल में मैंने इसकी प्राइस नहीं बताई आपको, तो वो मैं बता दे रहा हूँ अभी मेरे को कितने में पड़ा और एक्चुअल प्राइस क्या है रॉन्ग की। तो ये रही गाइस इसकी एक्चुअल प्राइस 699, पर डिस्काउंट के साथ मेरे को ये पड़ा है 340 में। तो अभी सेल के दौरान लिया था मैंने, वरना इसकी प्राइस है 699। सो गाइस, देखते हैं अभी अपना दूसरी ब्रांड कौन सी है।